एक छोटा गरीब कुत्ता जिसके पास एक टूटी फूटी सी गुड़िया थी, हर दिन दो अमीर बिल्ली और कुत्ता उसका मजाक उड़ाते थे। उस छोटे कुत्ते को बहुत बुरा लगा और वह रोने लगा, लेकिन उसने हार नहीं मानी। उसने सोचा, एक दिन मैं भी नई गुड़िया जरूर खरीदूंगा। फिर वो छोटा कुत्ता काम पर निकल पड़ा। कभी ईंट के भट्ठे पर काम करता तो कभी लोगों के घर में खाना बनाता। दिन रात की मेहनत के बाद आखिरकार उसने पैसे जमा कर लिया। वो बहुत खुश था। वो सीधा गुड़िया की दुकान पर गया और अपने लिए एक नई सुंदर गुड़िया खरीद ली। जब अमीर बिल्ली और कुत्ते ने उसे देखा तो वो दोनों हैरान रह गए। फिर भी कुत्ता रोने लगा क्योंकि आपने उसे लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।